जिंजर पाक बनाने के लिए मैंने लिया है 2 टेबलस्पून के आसपास नारियल का बुरादा, 1/4 कप मिल्क पाउडर, 1/3 कप बारीक वाली सूजी, चाहे तो इस जगह हम आटा भी काम में ले सकते हैं, 1 पिंच काली मिर्च पिसी हुई, 1 पिंच जायफल पिसा हुआ, 1/4 टीस्पून इलायची पाउडर, साथ ही कुछ ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, 7 से 8 बादाम कतरी हुई, 7 से 8 काजू कतरी हुए, कुछ पिस्ता के टुकड़े। उसी के साथ हमने लिया है 750 ml फुल फैट मिल्क, 2 टेबलस्पून के आसपास घी और सेहत को देखते हुए यहाँ हमने लिया है ब्राउन शुगर। ब्राउन शुगर जो है इसके अंदर गुड़ और शुगर का मिक्स फ्लेवर हमें देखने को मिलता है। साथ ही रिफाइंड शुगर के कंपैरेटिवली ब्राउन शुगर सेहत के लिए ज्यादा अच्छी मानी जाती है। सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट जो इस रेसिपी का है वो है कि अदरक हमें कैसे लेनी है। इसके लिए हम एक अदरक की पीस को इस तरह से तोड़कर देखेंगे और देखेंगे कि इसके अंदर रेशे नहीं होने चाहिए, अदरक बिल्कुल कच्ची होनी चाहिए। कच्चे अदरक का जो पाक है काफी अच्छा होता है और स्वाद में भी अच्छा लगता है। अगर आप रेशे वाली अदरक काम में लेंगे तो उससे क्या, जो रेशा जब खाने में आएगा तो वो अच्छा नहीं लगेगा। यहाँ मैंने 100 ग्राम के आसपास अदरक लिए। अगर आपको अदरक का फ्लेवर स्ट्रॉन्ग नहीं चाहिए तो आप अपने स्वाद के हिसाब से उसकी क्वांटिटी कम भी कर सकते हैं। सभी अदरक को मैंने अच्छे से छील कर धोकर बारीक टुकड़ों में काट लिया है। मेरे पास चॉपर है तो मैं इसे चॉपर की मदद से ग्रेट करने वाली हूँ, इसलिए मैंने इसे बारीक टुकड़ों में काटा है। अगर आपके पास चॉपर नहीं है तो आप ग्रेटर से भी ग्रेट कर सकते हैं। उसके लिए आप अपने पीसेस बड़े ही रखें। और इस तरह से हमने अदरक के सभी टुकड़ों को जो है ग्रेट कर लिया है, जो बहुत ज्यादा ना तो मोटे हैं ना बहुत ज्यादा बारीक हैं। अभी हम एक पैन लेंगे, उसके अंदर ऐड करेंगे 2 टेबलस्पून घी, गरम होने देंगे और साथ ही हम ऐड करेंगे हमारा जिंजर पेस्ट और इसे हल्के हाथों से चलाते हुए हम भुनेंगे। इससे होगा क्या, जो हमारा पाक है उसका स्वाद तो बढ़ेगा ही, साथ में जो अदरक के अंदर एक्स्ट्रा पानी होगा वो भी सूख जाएगा। 2 से 3 मिनट तक लगातार भूनने के बाद में हम देखेंगे कि पेस्ट का कलर चेंज हो रहा है और जैसे ही इसका कलर चेंज होता है हम इसे अलग पैन में निकाल देंगे। अभी उसी पैन में हम ऐड करेंगे सूजी और सूजी को हम ड्राई रोस्ट करेंगे 2 से 3 मिनट तक यूं ही चलाते हुए। सूजी को ज्यादा समय नहीं लगता है भूनने में। ये जैसे ही सूजी का कलर चेंज होता है हम उसे भी निकाल कर अलग कर लेंगे। अभी इसी पैन में हम ऐड करेंगे मिल्क और अच्छे से उसके अंदर बॉईल आने देंगे। जब आपको लगे कि आपके मिल्क की कंसिस्टेंसी थोड़ी सी गाढ़ी हो गई है, उस स्टेज पर हम ऐड करेंगे जो भुनी हुई हमने अदरक ली थी वो। अच्छे से चलाते हुए मिक्स करेंगे। इसे हमें लगातार चलाना है, नहीं तो जो अदरक है वो पैन में नीचे चिपक जाएगी। और बॉईल आने देंगे अच्छे से। जैसे ही दूध और अदरक एक साथ हो जाए, इस स्टेज पर हम ऐड करेंगे सूजी। थोड़ी थोड़ी सूजी हम ऐड करेंगे और हमें इसे लगातार चलाते हुए जाना है ताकि लम्स ना बन पाए। देखिए जैसे जैसे सूजी फूल रही है, जो मिक्सचर है हमारा वो गाढ़ा होता जा रहा है। यही वजह थी कि हमने दूध को ज्यादा नहीं पकाया था। अब इस स्टेज पर हम ऐड करेंगे शुगर, अच्छे से मिक्स करेंगे। साथ ही ऐड करेंगे इलायची पाउडर, जायफल, 1 पिंच काली मिर्च और साथ ही डेसिनेटेड कोकोनट। अच्छे से मिक्स करेंगे और अब ऐड करेंगे मिल्क पाउडर और ड्राई फ्रूट्स। मिल्क पाउडर जैसे जैसे मिक्स होगा अच्छे से तो हलवा और ज्यादा गाढ़ा हो जाएगा, जो कि हमें चाहिए। इन सारे इंग्रेडिएंट्स से आपको क्या बहुत ज्यादा इसको पकाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन फिर भी अगर आपको ऐसा लगता है कि थोड़ा चिपचिपापन है तो हम यहाँ ऐड करेंगे 1 टेबलस्पून घी। आप चाहें तो अपनी इच्छा से और भी ज्यादा घी ऐड कर सकते हैं और अच्छे से हम इसे चलाते हुए जाएंगे। कुछ देर चलाने के बाद हम देखेंगे कि मिक्सचर एकदम गाढ़ा हो चुका है, साथ ही उसने कढ़ाई को भी छोड़ना शुरू कर दिया है, लेकिन हम इसे और चलाते जाएंगे ताकि पाक अच्छे से भुन जाए। अब देखिए किस तरह से इकट्ठा होना शुरू कर दिया है। थोड़ा सा और चलाएंगे। अभी इस स्टेज पर फ्लेम मैंने कर दिया हाई और इस तरह से हम थोड़ा सा फास्ट इसे चलाएंगे ताकि और अच्छे से थिक हो जाए। और ये हलवा हमारा तैयार हो चुका है। चलिए सर्व करते हैं। यहाँ मैंने ग्रीस करे हुए बोल से इसको शेप दिया है और साथ ही इसे गार्निश किया है कुछ पिस्ता के टुकड़ों से। देखने में तो बिल्कुल अदरक का हलवा नहीं है, लेकिन एक बाइट से ही आपको पता चल जाएगा कि ये अदरक का ही हलवा है। खाते समय ये ध्यान रखना है कि 2 चम्मच से आपको ज्यादा नहीं लेना है। साथ ही इसको लेने के बाद में पानी बिल्कुल नहीं पीना है। तो दोस्तों ये था आज का फ्लेवर। उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको जरूर पसंद आएगा। तो मिलते हैं एक नए स्वाद के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।